वेलकम टू माय चैनल मॉम हेल्थ केयर टिप्स। आज मैं इस वीडियो में आपको हिकअप्स की होम रेमेडी बताने जा रही हूँ, जो कि बहुत आसान तरीका है हिकअप्स को कंट्रोल में लाने का। न्यूबॉर्न हिकअप्स को लेकर अक्सर पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, जिसकी वजह से वो कई होम रेमेडीज़ यूज़ करते हैं। आज मैं आपको बहुत आसान सा नुस्खा बताने जा रही हूँ, जो कि न्यूबॉर्न बेबी ही नहीं बल्कि बड़े बुजुर्ग लोग भी यूज़ कर सकते हैं। अक्सर आपने देखा होगा बड़े या बच्चे को खाने के बाद हिचकियाँ शुरू हो जाती है और रुकने का नाम ही नहीं लेती, और कई बड़े लोग को तो आधी रात को हिचकियाँ शुरू हो जाती हैं। हिचकी बहुत तकलीफ़दा होती है, जिससे हिचकी आने वाले को भी बहुत तकलीफ़ होती है और सामने वाले को भी बहुत तकलीफ़। चलिए आज मैं स्टार्ट करती हूँ कि हम किस चीज़ को यूज़ करके हम इस हिचकी को यूं ही आसान तरीके से भगा सकते हैं। शहद एक ऐसी चीज़ है जिसके इतने सारे बेनिफिट्स है कि मैं उसे बयान तो नहीं कर पाऊँगी इस वीडियो में, लेकिन शहद की एक बूंद, शहद के एक खतरे से भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप इस टिप्स को यूज़ करके कुछ सेकंड में ही अपनी न्यूबॉर्न बेबी के हिकअप्स को भगा सकते हैं और बड़ों के भी। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपका बेबी 0 to 3 मंथ है तो आप एक कतरा शहद का यानी 1 ड्रॉप ऑफ हनी स्पून में निकाल कर अपनी फिंगर टीप करके 3 मरतबा बेबी को चटा दे यानी टेस्ट करा दे। और अगर आपका बेबी 4 to 6 मंथ है और उसके एबो है तो आप 3 ड्रॉप्स हनी आप टेस्ट करा सकती है, उसे चटा सकती हैं। और बड़े लोग को भी आधा चम्मच शहद आप दे सकती हैं। जिस किसी को भी हिचकियाँ आती हों और बार बार उस हिचकी से परेशान हो हिकअप से, वो सब लोग, बड़े बुजुर्ग छोटे बच्चे सब इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं और आप इस टिप्स को यूज़ करके आप आसान तरीके से आपके हिकअप्स, हिचकियों को भगा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं।